हेलीकॉप्टर वर्सेस एरोप्लेन। मैं हूँ हेलीकॉप्टर और तुम और मैं एरोप्लेन। जो हेलीकॉप्टर में बैठना चाहते हैं वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हैशटैग हेलीकॉप्टर लिख दें, और जो एरोप्लेन में बैठना चाहते हैं वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में एरोप्लेन लिख दें। देखते हैं कौन जीतता है। लेट्स गो। मुझ में 4 से 5 लोग बैठते हैं, लेकिन मुझ में 160 से 180 लोग बैठते हैं। हम ज़मीन से 10 से 12,000 फुट की ऊंचाई मुड़ते हैं और हम तुमसे ऊपर 35,000 फुट की ऊंचाई मुड़ते हैं। हम इंडिया में 1861 में आ गए थे, लेकिन हम तेरे बाद 1911 में आए। मेरा कुल संख्या 1141 है और मेरा कुल संख्या 700 ही है। मेरा ज़्यादातर उपयोग मंत्री और सेना विभाग में किया जाता है, लेकिन मेरा ज़्यादातर उपयोग यात्रियों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में किया जाता है।